कहाँ थे अपने? नहीं नहीं नहीं। The White Bird. आज मैंने इंतज़ार किया, पर ये इंतज़ार ही रह गया। वो आज़ाद हो चुकी थी, आज़ाद हो चुकी थी अपने पिंजरे से, उस दर्द से, उन बंदिशों से, जहाँ से आज़ाद हो पाने की कीमत केवल हिम्मत थी। वो हिम्मत जो आज उसके बदन से लिपटे कफन ने बयां की, वो हिम्मत जिसने उसे उड़ान दी। वो सफ़ेद चिड़िया आज आज़ाद हो चुकी थी, द वाइट बर्ड।